संडे राइड पे ना हमारी बाइक बिल्कुल ओके होनी चाहिए। तो भाई जो सबसे पहली प्रॉब्लम आ रही है ना वही हुआ है, तो इसे चेंज करना पड़े। लोग सुन पाए, मैं आप लोगों को सुनाने की कोशिश करता हूँ। O2 सेंसर कॉस्ट आया है, वो है उन्होंने बताया कि हेड खुलेगा और इसका काम होगा आधे इंजन का। ऑलराइट, सो ही गाइस, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर ऑफिस होंगे। सो गाइस, आज है सैटरडे और वक्त हो चला है सुबह के 10:56 AM और कल है संडे, और संडे को होती है भाई संडे राइड। और संडे राइड पे ना हमारी बाइक बिल्कुल ओके होनी चाहिए, तभी राइड का मज़ा आता है। बट हमारी बाइक ओके नहीं है, इसलिए हमें आज सर्विस सेंटर जाके इसे ओके करवाने की ज़रूरत है। तो भाई मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो भाई जो सबसे पहली प्रॉब्लम आ रही है ना वो है थ्रोटल रिस्पॉन्स, जो कि अच्छा नहीं मिल रहा है, क्योंकि इसका हो सकता है एयर फिल्टर काफ़ी टाइम हो गया चेंज नहीं हुआ है, तो इसे चेंज करना पड़े। तो वो भी आप लोगों को दिखाएंगे। और इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर तो चेंज होना कंपलसरी है, तो वो तो चेंज होगा ही होगा। साथ में इसमें जो है ना भारीपन आ गया है, जब भी इसे भगा रहे हैं ना तो वो मज़ा नहीं आ रहा है चलाने में, वो मज़ा नहीं आ रहा, वो फील नहीं आ रहा है भगाने में। तो ये भारी चल रही है बहुत। और उसके साथ ही ना इसमें एक वाइब्रेशन भी आ रही है, वाइब्रेशन के साथ एक हल्की सी आवाज़ भी आ रही है। होप आप लोग सुन पाए, मैं आप लोगों को सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो होप आप लोग सुन पाए होंगे, एक हल्की सी आवाज़ आती है जो इरिटेट करती है जब हम उस पर गौर करते हैं तब। और यहाँ पर साथ में आप देख सकते हो इंजन ट्रबल इंडिकेटर ऑन हो चुका है। ये क्यों ऑन हुआ है वो मैं आप लोगों को बता दूँ। यहाँ पर भाई होता है O2 सेंसर, और ये आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर टेप लगा रखा है, बट स्टिल यहाँ पर पानी चला जाता है। जब भी हम इसे वॉश करवाते हैं या फिर बारिश में हम इसे राइड करते हैं तो भाई इसमें चला जाता है कहीं ना कहीं से पानी, और O2 सेंसर प्रॉब्लम करता है और ये इंजन ट्रबल इंडिकेटर ऑन हो जाता है। तो भाई ये कुछ प्रॉब्लम्स है जिनको आज सही करवाने हैं, और फिर हमारी बाइक संडे राइड के लिए तैयार हो जाएगी। तो अभी सर्विस सेंटर चलते हैं और चल के देखते हैं ये सारे प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होते हैं और कितना पैसा लगता है। तो भाई चलो चलते हैं सर्विस सेंटर। I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. तो गाइस फाइनली सर्विस हो चुकी है और टाइम हो गया दोपहर के 3:30, और आप देख सकते हो हमारी बाइक को कैसी है। और इंजन ऑयल चेंज हुआ है, ऑयल फिल्टर चेंज हुआ है, एयर फिल्टर चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो में देखा बिल्कुल क्लीन था एयर फिल्टर। तो एयर फिल्टर हमारा चेंज नहीं हुआ है, और जो हमारी सर्विस का कॉस्ट आया है वो है 988 रुपीज़। और अब चला कर देखते हैं जो प्रॉब्लम हमारे को आ रही थी वो अभी भी आ रही है या नहीं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर मीटर में, आप देख सकते हो इंजन ट्रबल का जो इंडिकेटर है वो अब बंद हो चुका है, और
यहाँ बहुत ज़्यादा रस्टिंग लग गई थी जिसको क्लीन किया गया है, तो ये अब थोड़ा सा सही चल रहा है। और अभी चला कर देखते हैं हैंडल की स्टेबिलिटी चेक करते हैं। तो गाइस अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, करीब 10 किलोमीटर मैंने इस बाइक को अभी चला लिया और उसके बाद जो मैंने एक्सपीरियंस किया वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले जो मैं आप लोगों को बताऊँ, यहाँ पर जो आवाज़ आ रही थी ना इंजन के अंदर से और थोड़ी कटर कटर सी, वो अभी भी आ रही है जस्ट बिकॉज यहाँ उन्होंने बताया कि हेड खुलेगा और उसका काम होगा आधे इंजन का। तो भाई इसमें बहुत लंबा चौड़ा खर्चा है, तो आगे देखेंगे इसमें क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और इसके अलावा जो काम था, भारी चल रही थी वो काफ़ी पहले से तो काफ़ी कम है, बट स्टिल अभी भी बाइक थोड़ी सी भारी चल रही है। वो मज़ा नहीं आ रहा जो मैंने पहले फील किया था, तो अभी इसमें कमी रह गई है। और जो सबसे बड़ी दिक्कत है ना भाई, हैंडल छोड़ने के बाद बाइक कहीं भी भाग जा रही है, चाहे इधर चाहे इधर, तो वो स्टेबिलिटी नहीं है इसके अंदर। तो अभी ये काम करवाना बाकी रह गया है। तो अभी तो टाइम निकल चुका है सैटरडे का और अब कल है संडे पहले राइड से होके आ जाते हैं, तो उसके बाद हम ये जो बचा हुआ काम है वो करवाएंगे। तो अभी चलते हैं और इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे संडे को। तो अभी चलते हैं। तो गाइस प्रॉब्लम तो रिजॉल्व हो गई है, बट उसके साथ एक और प्रॉब्लम आ गई है। प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम ब्रेक मार रहे हैं ना, जो हमारे को प्रॉब्लम आ रही थी कि हैंडल आगे को जा रहा था, तो वो प्रॉब्लम आ गई है। और बाकी के दो जो प्रॉब्लम आ रहे थे कि बाइक भारी चल रही थी और जो लैग कर रही थी, वो चीज़ रिजॉल्व हो गई है। उन्होंने कहा है कि कॉन्सेप्ट इसका चेक करना पड़ेगा, कट गया या नहीं, इसे दोबारा से लेकर आना पड़ेगा और कॉन्सेप्ट एक बार देखेंगे, अगर चेंज करना होगा तो चेंज करवाएंगे, तो फिर हम हैंडल टाइट भी कर पाएंगे और ये सही से चल भी पाएगी। तो अभी चलते हैं भाई, और चलो। तो भाई आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।